श्री अकाल और मकर संक्रांति दी लख लख बधाइयां सारे नु। और मम्मी पता क्या करती है, हमेशा ऑन करेंगी उसके बाद बोलेगी गुड मॉर्निंग फैमिली, पर वो गुड कर ही जाता है, हमेशा आपके पास आता है मॉर्निंग फैमिली। मैं जल्दी बोलती हूँ ना, कैमरा अभी स्टार्ट हुआ तो मैं बोल देती हूँ, इसमें क्या फैमिली को पता लग जाता है मैंने गुड ही बोला होगा, ठीक है। जीना जी गुड मॉर्निंग, ननी गुड मॉर्निंग, दादी भाई गुड मॉर्निंग। तो फैमिली चिरू को मैंने स्पंज करके अच्छे से तैयार कर दिया, लेकिन मेरे बेटे के लिए मैं ब्रेकफास्ट से नहीं गई थी और साइकिलिंग करने भाग गया प्लॉट में। आया तो मम्मा साइड पे मुझे दर्द हो रही है स्टमक के, तो मैं थोड़ा टेंशन में आ गई थी कि ये क्या हो गया, लेकिन मुझे लगा कि ये साइकिलिंग और कल जो ज़बरदस्त डांस किया था उसकी वजह से इसे थोड़ा सा पेन हुआ होगा। अभी मैं थोड़ा देख रही हूँ इसे, और आज ये खा रहा है बाजरे की रोटी, और आज और फैमिली नया भी बाजरे की रोटी खा रही है, क्या मज़े की बात है। फैमिली आपको पता है कल ना मैंने गलती से व्लॉग में ना होलिका दहन बोल दिया था, और उसके बाद जब मैंने व्लॉग से मुझे लगा होलिका दहन, और खूब डांट पड़ी इसे सुबह उठते ही मेरे से कि क्या था, लोहड़ी को आप होलिका दहन कैसे बोल सकते हैं, और बेचारी से सॉरी फैमिली। और पता है कल ना मैं बुआ साथ में जा रहा था चीज केक बनाने के लिए कंडेंस मिल्क लेने, और तो मैंने देखा होलिका दहन पे ना, वैसे होली से एक दिन पहले हमेशा ना टेंट लगता है गली में, तो वहाँ पे टेंट ही लगा, तो मैंने बुआ से पूछा बुआ होलिका दहन नहीं हो रहा, वो कह रही लोहड़ी है, लोहड़ी होलिका दहन नहीं है। तो मतलब बार बार कंफ्यूजन क्रिएट कर रही थी ये। हेडफोन है क्या उधर, कितने बार पूछेगा भाई, व्लॉग तो बना ले रहे थे, हेडफोन लगा रखी इसको मैं काम करवाना होता है ना, सब छोड़ दो बस मेरा काम करो, सब छोड़ दो। तो फैमिली मैं इसे ब्रेकफास्ट करवाती हूँ, और मकर संक्रांति की एक बार फिर से आप सबको बधाई। सुनो फैमिली, आज तो पतंग नहीं उड़ा पाएंगे क्योंकि पापा नहीं है घर पे, कल संडे है तो कल पापा के साथ उड़ाई जाएगी। चिरन और मेरा प्लान हो चुका है, कल पतंग आके छत पे उड़ाई जाएगी, पापा से ठंड में हो चुकी है फैमिली, ठंड में। तो फैमिली अगर आप हमारे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर के बिना मत जाइएगा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, और फर्स्ट व्लॉग से हमारी स्टोरी देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और आज के लिए बाजरे की रोटी, हम चलते हैं, थोड़ी देर बाद मिलते हैं आपसे। गुड आफ्टरनून फैमिली। तो मैं चीनू के साथ बैठी थी क्योंकि इसे थोड़ा सा पेन था ना, तो मुझे टेंशन हो जाती है। मैंने जैसे कहा कि आप ऑफिस से आ जाओ, छोड़ दो अपनी मीटिंग, क्योंकि अभी चीनू ठीक है, लेकिन फिर भी हो जाता है। मुझे लग रहा है कि कल बहुत डांस किया इसने, और उसके बाद खाली पेट साइकिलिंग किया, तो शायद थोड़ा सा एक मस्कुलर हो जाता है ना कई बार साइड पे, तो इसको वही पेन था। वैसे तो कुछ और नहीं नज़र आ रहा था, और इसीलिए मैंने तो कुछ किया नहीं, मैं तो चिनू के साथ ही बैठी रही। तो सब्जी चाची ने बना ली, चाची ने, छोटी चाची ने छोले की सब्ज़ी बनाई आज हमने, बड़े टाइम बाद छोलियाँ मिला, यहाँ पता नहीं छोलियाँ ही नहीं मिलता कहाँ, तो हम वो निकालते थे उसमें से, और इन बच्चों ने तो वो ग्रीन छोलियाँ देखा ही नहीं है जो मैंने अपने बचपन में देखा। मेरे दादाजी लाते थे गाँव से, वहाँ से उनके अपने फ्रेंड्स थे, वहाँ से आता था सब ये साग और छोलियाँ, बड़ा मज़ा आता था। जो बूटे होते थे ना उसमें से निकाल के खाते थे हम लोग। तो अभी आज वही छोलियाँ बना है, इन बस लंच लगभग तैयार है, और मैं खिलाती हूँ इनको। बेटे को क्या हो गया, इतना दाज क्यों है? अच्छा फैमिली, तो इनाया दीदी जो है चीनू को परेशान कर रही है, इससे नाराज़ हो जाती है, और वो बेचारा बहुत देर तक परेशान रहता है कि मम्मा नाउ मेरे साथ नहीं बोल रहा। इनाया भाई को परेशान ऐसे नहीं कर सकते, उसने क्या किया है बेटा बेचारे ने? नहीं, गलत बात, आई वॉज देयर ऑल्सो ना। फैमिली वो ऐसे खेल रहा था, उसका हाथ लगा और कह रही मुझे मारा है। कितना गंदी बात करते हो आप इतनी बड़े हो के। नहीं मैं वहां थी, मैं झूठी मम्मा? नहीं। फिर मम्मा झूठ बोलेगी? गलत बात, अगर ऐसे बात करोगे तो मैं बात करना बंद कर दूंगी फिर। ये वो बेचारा कितनी देर से परेशान, बेटा मैं सोचू चीनू क्यों परेशान है, वो एक मिनट नहीं रह सकता फैमिली ना आए के बिना। अभी ये और ये अपने स्टिकर का काम कर रही हो, उसका काम क्यों नहीं कर रहे हो आप? उसका काम है एक बार में तो एक ही जने का काम होता है। हाँ क्या हो गया मेरे बाबू को? दिखाओ मम्मा को, दिखाओ। हो ये क्या है, जूत क्या लगा है ये? मुड़ क्या मेरे बेटे का? हाँ चलो हम पार कर देते। आइए फैमिली, चिन्नू को पार करते हैं। जैसे चिन्नू को किसी करो ना, चिन्नू खुश हो जाता है। दिखाओ फैमिली आपको, ऐसे किसी करो, देखो फैमिली देखा, चिन्नू को जैसे कोई किस करते रहे खुश होता था। पापा मम्मा में से देखो
नन्नी नन्नी मम्मा की अच्छी करे। गोलू मोलू मेरे गोलू मोलू हंसने लग जाती है पारिशी। अब आप ठीक हो ना बिल्कुल? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? ऐसे बिल्कुल टेंशन हो जाती है फैमिली पर, थोड़ा सा ऐसे गंदी बात मेरे मुंह पे मत चलाओ प्लीज। लगा दो। हैप्पी लो फैमिली चला दिया, तिल बना दिया मैनू काला तिल, मेरे मुंह पे काला तिल पड़ा नन्नू सा। ये ब्लू तिल है, ब्लू है तो ठीक है फैमिली। मैं इसके लिए लंच लाती हूँ काके के लिए, प्यारे बच्चे के लिए। इनाया का तो निनाया का तो ले आई, आपका रह गया तो फैमिली मैं इसका लाती हूँ ठीक है फैमिली। तो हम थोड़ा सा रेस्ट कर रहे थे क्योंकि कल हम बहुत थक गए थे, मैं भी थक गई थी। आज सुबह जल्दी उठी थी, जर्नी जाना था और उसके बाद मैं तो लेटी थी, बट ये दोनों हंगामे बाज कुछ ना कुछ करते ही रहते दोनों जने लगे हुए हैं। इनाया क्या बना रहे हो भाई? मैं स्टिकर्स के रखने के लिए फैमिली ये तो बना रही है। मेरा एक पैंट लिंक कर गया। फैमिली इसका पैंट ना पैन ना लिंक कर गया। अबे दूर होके तो दिखा, कैमरा में घुसे। सारे हैंड भी तो डर्टी हो रहे होंगे, दिखाओ मुझे। ओ हैंड भी गंदा कर लिए। अब देख रहा आएगा चीनू, हमारा ये भी गंदा हो जाएगा स्वेटर। बेटे आपका पुलोवर गंदा हो जाएगा, रखो इसे लिंक। फैमिली में दिखाऊं मेरा फैन लिंक कर गया। मम्मी बारी थी तो इनाया जी अपने देखिए फैमिली कैसी मतलब खुराफाती दिमाग है इसका कि स्टिकर जो है क्या है, ये बड़े स्टिकर बनाए हैं, कलर स्टिकर्स ये बन गए क्या? रेडी है? वाओ फैमिली देखो ये स्टिकर्स हैं जो इनाया ने घर पे बनाए, रेडी है ये बिल्कुल। और एक फ्लावर वाला, ये वाला तो मुझे बहुत पसंद आ रहा है ना, देख लो। अरे वाह है। और ये स्टिकर रखने के लिए बॉक्स बना रही है। गुड वन बनाओ। चीनू इधर आओ जरा, मैं हैंड वॉश करूँ आपका। तो फैमिली मैं इसका हैंड तो फैमिली आज जो है चीनू की पासपोर्ट साइज फोटो दिखाऊं फैमिली देखो। और यूट्यूब से लिखा है इन्होंने कि हमें पासपोर्ट आया कनाडा से, घर में सबका उल्लू बनाया जा रहा है ये कह कर, है ना बेटे? पापा को सब पता है, पापा को सब पता है ठीक। देखिए फैमिली चीनू कैसे लग रहा है इसमें, है ना? मेरा चीनू फ्लोर गंदा किया ना तूने, अब पिटाई होगी तेरी। 2 मिनट रुक जा तू। फैमिली अब इसकी ना धुनाई कर दी थी, क्या कर रहा है ये? चीनू की पासपोर्ट साइज फोटो मैंने बनाई है। हाँ ये नाया ने हैक करा है, ट्रिक करा है कोई, है ना? रिमोरा ब्लॉग्स ने बताई। वहां से देखी थी, डूडी ने बताई थी। डूडी ने जादू से इस इंक को ना साफ कर दूंगा। ये इंक लिंक और इंक राइमिंग हो गई। फैमिली आज मैंने चीनू के साथ पता क्या किया? फैमिली मैंने ना चीनू के साथ चीनू के अपने हेडफोन लगा रखे थे, तो मैंने अपने फोन से चीनू के हेडफोन डबल कनेक्ट कर लिए, इसके फोन से भी मेरे फोन से भी। जैसे इसने अपना गाना पॉज करा मैंने चला दिया। मैं इतनी सुंदर, मैं क्या करूं? इतनी देर तक ही परेशान होता रहा। चीनू ना कहता रहा ना ये कैसे चल रहा है। खड़ा हो जा फ्लोर। ये मैंने कर दिया ठीक है। मैंने 1 घंटे तक इसका पागल छुमंता इसको साफ कर दो। हाँ फैमिली को भी आता है ऐसे साफ करना। तो फैमिली में जा रही हूँ इनका दूध बनाने, पी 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 फैमिली। तो कल इनाया ने जो क्रीम केक क्या चीज केक जो बनाया था, रेडी किया था, अब वो मिला किसी बात की हम कट करने जा रहे हैं आज मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में, है ना भाई? तो इनाया ने वैसे सच में बहुत अच्छा केक बनाया, आप भी देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे। फुटबॉलर आज इसने क्या हरकत करी है देखिए जरा, इसे पता ही नहीं चला ये पढ़ रहा था और कॉपी कैट जी आ गई है, ये भी पहन के आ गई हैं। वो तो अननोइंगली पहन के आई, ये विलिंगली पहन के आई। तो अब केक कट हो रहा है। हैप्पी मकर संक्रांति का मैं दिखा रही हूँ, मुझे आगे तो आने दो। फैमिली देखिए ये स्ट्रॉबेरी क्रश है ऊपर और साइड से देखिए, वाओ कितना यम्मी लग रहा है। जिसने नहीं खाया ना उसकी धुनाई होगी फिर। चलो वंशु काटने पे ध्यान दो। वंशु गुड गुड गुड। हैप्पी मकर संक्रांति। फैमिली आज भी इनकी कमाई हुई है, आज भी पैसे मिले हैं नहीं। गुड गुड गुड। अब खा के टेस्ट करके
गंदी बच्ची। पहले टेस्टिंग भगवान जी करते हैं। नहीं, वैसे तबला नहीं बजाते, कैमरा का मारूंगी मैं। तो सबसे पहले कान्हा को भोग लगेगा फैमिली, और फिर ये टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कैसा है ये। तो फैमिली इतना यमी केक हमने टेस्ट किया, ज्यादा नहीं खाया। आपको झूला झूला आज कैमरा मैं पकड़ो लो, कब पकड़ लिया? अरे नहीं, राइस कैमरा। फैमिली ना डरती है झूला झूलने से, क्योंकि तूने उनको गिरा दिया। कहीं कहीं पता चला ऐसे ऐसे करा और एक दो अच्छा ओके। तो फैमिली मैं आपको बता दूं कि हमने ज्यादा केक नहीं खाया, क्योंकि काफी हेवी केक था। कल खाएंगे, लेकिन मैंने जो थोड़ा सा टेस्ट किया बहुत अच्छा केक था, मतलब औसम बनाया था। मैं सोच नहीं सकती कि नाया केक बनाने में इतना परफेक्शन दे सकती है, लेकिन नाया ने वहाँ भी कमाल कर दिया। गुड वन। कैमरा नीचे गिरा और आप ऐसे डर के आप गिर गए, आपका फोन भी गिर गया। फैमिली बेड पे बैठी बैठी नीचे ऐसे चल जाएगी ऐसे। तो फैमिली आपको हमारे ब्लॉग कैसे लग रहे हैं ये जरूर बताइएगा। खूब मस्ती, खूब खुशी के साथ चिन्नू आपके सामने आता है तो बहुत मजा आता है। चिन्नू को आई हिकअप, फैमिली ने किया याद। अच्छा बोल, फैमिली रुक जाएगी। फैमिली रुक गई। झूठा है, नकली की क्या? दोबारा बोलो। फैमिली फैमिली बोल। यूट्यूब फैमिली। तो फैमिली ने, अबे यार ये झूठी वर्ड तो कभी भी तक पड़ती है। ओ फैमिली के आगे फिंगर है। बस पापा मॉर्निंग देख सो रहे पापा। चीनू पापा स्नोरिंग कर रहे हैं, पापा स्नोरिंग कर रहे हैं, देख धीरे। फैमिली बोलो। फैमिली पापा स्नोरिंग भी करने लगे 1 ही मिनट में। पापा कल ब्लॉग देंगे तो बोलेंगे तुम क्या क्या करते हो। पापा की स्नोरिंग सुनाएंगे हम तो। इतने शैतान बच्चे। पापा कम स्नोरिंग कर लो यार, आप हमारे लोग में स्नोरिंग ही किए जा रहे। फैमिली पापा इतने थक गए हैं बेचारे, क्या करें। चलो ठीक है। तो फैमिली हमारे ब्लॉग के मकसद ड्रीम और सपोर्ट को आपको नहीं भूलना है। ड्रीम पूरा करने में, चलो बस बेटा, ड्रीम पूरा करने में, सपोर्ट करने में, सब चीज़ों में आप हमारे साथ हैं। और बहुत खुशी होती है कि कितनी प्यारी सी छोटी सी फैमिली हमारी बन गई है। आपको पता है कि आज YouTube से हमारे पास मैसेज आया कि 300 सब्सक्राइबर, तो अच्छा लग रहा था बहुत। और फैमिली अब ना हमारे लिए ना जो शॉर्ट्स हैं हमारे, उस पे भी हमें 10 मिलियन व्यूज चाहिए। हाँ जल्दी कराओ जल्दी। और आई एम सो सॉरी कि मैं शॉर्ट्स नहीं बना पाई, लेकिन मैं कल जो है आपके पास शॉर्ट ज़रूर आएगा। ये मैं आपसे कह रही हूँ, क्योंकि चीनू की थोड़ा सा स्केड्यूल ऐसा हो जाता है तो मैं ये काम नहीं कर पाती हूँ, लेकिन ये ज़रूरी है, मैं जानती हूँ। चीनू की पास लाइफ आप तक पहुँचाना, उस सफ़र को फिर से शुरू करना। हाँ, तो एक बार मैं फिर से शॉर्ट कल आपको दूंगी, आप देखिएगा। और हाँ 10 मिलियन व्यूज लेके जाएंगे, मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। और मुझे इंतज़ार है 10 मिलियन चाहिए। और हमें इंतज़ार है उस दिन का जब हम नन्हे मुन्ने प्यारे से थैलेसीमिया मेजर बच्चों को, ये जो थैलेसीमिया मेजर वर्ड है मैं हटा देंगे फैमिली। जब भी मैं चीनू की फर्स्ट रिपोर्ट देखी गंगाराम हॉस्पिटल की, तो उसमें जो थैलेसीमिया मेजर वर्ड आता था, लिखा जाता था मास्टर जयन थैलेसीमिया, तो वो मुझे कचोटता था, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था वो वर्ड, और मैं उसको कभी पढ़ती भी नहीं थी। किसी भी रिपोर्ट में मैं उसकी रिपोर्ट को ऊपर से नहीं देखती थी, बस नीचे नीचे सारे वैल्यूज़ देखती ही नहीं थी। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था कि ये वर्ड मैं देखूं। तो इस वर्ड को उनकी ज़िंदगी से भी हमें हटाना है, उसमें आपका साथ चाहिए। और थैलेसीमिया बच्चों के लिए पेरेंट्स कैल्शियम, फॉलिक और विटामिन डी हमेशा देते रहना है, अदरवाइज़ बॉडी में बोन्स में स्टिफनेस आ जाएगी। हाँ क्यों कर दूँ? किस लिए बेटा?
एक बार करना। अरे रुको तू यार, बात तो पूरी कर लेने दो। वन बार। क्या कहता है मेरा बेटा? नो 5 मिनट्स प्लीज। मम्मा मैं पक्का 5 मिनट्स में पक्का यहाँ पे लौट ही यहाँ पे पक्का ऐसे फटाफट में। फैमिली देखो अभी जिद कर रहा है कि मुझे जो है दरनाए दीदी के साथ सोना है, 5 मिनट्स के लिए जाना है उस रूम में। बहुत लेट कर देते हो, सोना यार प्लीज। अच्छा ठीक है, एक मैं ब्लॉग एंड कर दूं? लेकिन हाँ बोलो पहले। हाँ पिंकी प्रॉमिस कर। पिंकी बुआ दादी प्रॉमिस। हमेशा पिंकी प्रॉमिस। तो फैमिली आपको ध्यान रखना है पेरेंट्स, आपको ज़रूर ये सब चीज़ें रेगुलर बेसिस पे कॉन्टीन्यूअस बच्चों को देना ही देना है। अदरवाइज जो स्टिफनेस आती है बहुत बुरी आती है। मुझे भी बहुत बुरा लगता था जब फर्स्ट टाइम हमें नहीं पता था इस सब चीज़ों के बारे में, और डॉक्टर्स भी बहुत कम कई बार बताते हैं। तो एकदम चीनू की लेग्स में स्टिफनेस आई, वो चीनू चल ही नहीं पाया और हम एकदम से घबरा गए कि ये क्या हुआ। वो तो जो हमारे पेडियाट्रिक थे, चीनू के पर्सनल पेडियाट्रिक थे, उन्होंने हमें बताया कि आप जल्दी से कैल्शियम और विटामिन डी का शॉट दीजिए इसे। तो हम बस तब से रेगुलर दिया तो वो स्टिफनेस नहीं आया कभी भी, चीनू ठीक हो गया। लेकिन मुझे लगता है ऐसे बहुत सारे बच्चों के साथ प्रॉब्लम आती होगी, और मैं उन पेरेंट्स तक पहुंचना चाहती हूँ जो रेगुलर मतलब फाइनेंशियली नहीं, वो अपने बच्चों को देखो ब्लड चढ़वाना, ट्रांसफ्यूज़ करवाना ये मजबूरी है, लेकिन डॉक्टर से डिस्कस करना फीस देकर बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो चाहती हूँ कि वो हमारे ब्लॉग्स देखें ताकि उन्हें नॉलेज मिले, उन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए। तो प्लीज़ हमारे न्यू व्यूअर्स भी हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करिए, फिर सारी वीडियोस को लाइक करिए और शेयर करिए, अपने अपनों से घंटी दबाओ ताकि नोटिफिकेशन मिले। और ये देखो क्या कर रहा है इतनी देर से। तो आज का लोग यहीं पर एंड करते हैं फैमिली। गुड नाइट। गुड नाइट। नाया उसे बोल ले दो ना, वरना वो तो बहुत देर कर देगा। गुड नाइट। शुभ रात्रि।